हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। आज का जो हमारा वीडियो है वो रेलवे ग्रुप डी का जो एग्जाम है उसमें जो सिलेबस क्या क्या आएगा वो अपन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों ग्रुप डी में जो वैकेंसी है जिसको लेवल फर्स्ट भी बोला जाता है वो लगभग 62,900 के आसपास आपके कुल पद है। 62,900 कुल पद है और 10th पास अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई इसके लिए अब जरूरी नहीं है। तो अपनी बात आ जाती है कि किस किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आज का वीडियो अपना यही है कि यहाँ पर देखो सामान्य ज्ञान जो कि जीके वर्ल्ड और इंडिया का आएगा, जिसमें 20 प्रश्न जीके के पूछे जाएंगे, गणित के 25 क्वेश्चन होंगे और जो तर्क शक्ति है जिसे अपन मेंटल बोलते हैं, मेंटल से भी 25 क्वेश्चन आएंगे। तो आप एक चीज देखो कि मैथ और रीजनिंग का पोर्शन यहाँ पे 50% हो जाता है। तो आपको अगर ये एग्जाम क्रैक करना है फर्स्ट लेवल का तो आपको इन दोनों सब्जेक्ट पर ज्यादा जोर देना पड़ेगा। और जनरल साइंस जिसके 30% है या फिर 30 नंबर है, तो जनरल साइंस होती है वो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी जो 10वीं का स्तर होता है वहां से जनरल साइंस पूछी जाएगी। और जो इनका ऑनलाइन एग्जाम होगा वो 90 मिनट या फिर 1.5 घंटा कह लो आप। 1.5 घंटे में आपको 100 क्वेश्चन करने होंगे। इसके बाद जो एग्जाम होगा वो फिजिकल होगा। फिजिकल इसमें होगा दोस्तों, यहाँ पे 2 किलोमीटर की दौड़ है और 35 किलो 35 केजी आपको जो वजन है वो उठाना है। कुछ जो गिवन ड्यूरेशन है उस टाइम के लिए आपको ये दोनों चीजें करनी होगी। एक तो दौड़ है 2 किलोमीटर की और 35 केजी वजन आपको उठाना है। 5-7 मिनट का जो भी टाइम है वो दिया हुआ है उसमें आपको उठाना है। ये इसकी फिजिकल है और ये इसके रिटर्न में पूछा जाएगा। तो ये इसका कंप्लीट सिलेबस है ग्रुप डी के जो वैकेंसी है। अब बात आती है कि ये चीजें हैं तो हमको कैसे पढ़ना स्टार्ट करें। तो इसके लिए सबसे बढ़िया चीज ये है कि हमारे जो चैनल है इसको आप सबसे पहले सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाओ, ताकि क्या है कि हम अब वीडियो बनाने वाले हैं इसका हर एक पोर्शन वाइज, सब्जेक्ट वाइज, तो आपको बराबर टाइम पे हर वीडियो मिलती रहेगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये इसका कंप्लीट सिलेबस है और ये एग्जाम कैसे होगा, ऑनलाइन होगा। मई जून तक होने के इसके चांस है, मई जून 2018 तक। तो आप इसको पूरा ध्यान रखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे, तब तक अलविदा।